मो ना समरजित दास मु इंस्पेक्टर ऑफ एक्साइज पदमपुर रेंज। वर्तमान पदमपुर इलेक्शन पाई गोटे कंट्रोल रूम एठी अबकारी डिपार्टमेंट खोलाई जो थी कि मु कंट्रोल रूम ओआईसी हिसाब से कार्यरत अटे। आज सकाळे आमे गोटे टीम रश्मिता लाकरा जे इंस्पेक्टर ऑफ एक्साइज अच्छा मोबाइल स्क्वाड नेतृत्व में गोटे टीम आमे सकाळे पेट्रोलिंग पठेलु रूटीन पेट्रोलिंग सी पेट्रोलिंग करिया समय तालपाली पाखे ये जो 21% टाक गोटे बस्ता धरिकी दौड़ी जाऊर घर बाहर की पलि जाऊर देखिले से लोकटा स्टाफ को साहाय्य नहीं सी अटकई जिते बड़े ताठू जरी बस्ताटा बाहर कर देखिले ता भितर विपुल परिमाण एक्जाक्ट नंबर हूँ 150 नंबर एस्कॉप कफ सिरप जोटा कि कोडेन बेस्ट अटे आउ बैंड अटे ओडिशा रे 190टी पेन किलर इंजेक्शन जोटा कि आजिकल यूथ निशा हिसाब से यूज कर पेंटाजोसिन इंजेक्शन आउ से बस्ता मध्य ही 3,10,000 टंका बरामद करते। ये मुझे आपण मानक आउ गोटे जिनस अवगत कराइदेव चाहूँगी जे यही एक्यूज विरोध में आगु एनडीपीएस केस रुजु होईची। आउ जड़े ऑफिसर जे आमर एक्साइज स्टेशन पदमपुर एच जगाराव सी केसटा रुजु करते ना जड़े गिरफ होती से गोटे हेबिचुअल ऑफेंडर ता ना अनेक बार आगु पुलिस एक्साइज सब केस कर एलिगेशन आगे आसो सी आमको कहले जे आपण पैसा देखातुनी और आपण किसी पैसा नहीं जातु आमको बाकी पैसा दे दिंतु आम राजी नहल से आमको एलिगेशन करुँच डिपार्टमेंट को बदनाम करने से एलिगेशन करते ये गोटे नुआ कथा नुह आम केस करूँ कम करूँ आमको ये एलिगेशन कर बदनाम करने चेष्टा कर चेर इन्वेस्टिगेशन चलती है परवर्ती पर्यायर जना पड़ो आज्ञा नहीं नहीं गत थर जोटा आम धरीलु ताठू एत बेसी क्वांटिटी आम धरी नथिलु किंतु आम ता पछरे आमर गुइंदा विभाग को लगेछु आमर स्टाफ को लगेछु इनफॉरमेशन कलेक्ट करने जो कि पुणी आम आउे सक्सेसफुल धरीचु यही थर मोर विश्वास अच्छे आम चेर जाए पहुँचू आमे आपण मैंने अवगत थे प्राय दिन को 4-5टी टीम आम कंटिन्यूस पेट्रोलिंग करुचु एरिया रे आउ मु आपण मानक आश्वस्त करदेवाक चाहूँगी जे एक्साइज विभाग अबकारी विभाग तरफ आम कौन प्रकार कौन ढिला दिज्व ना से मद हो से निशा कफ सिरप हो गंजेई हो भांग हो जहाँ भी हो जेकोसी अबकारी सामग्री हो आम कौन प्रकार कौन लिनियंसी आम मेंटेन करूँ ना आम आईन अनुगत्य जो कार्यक्रम जो जहाँ आम नवा कथा एक्शन आम दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करूँ ना सी गोटे फैमिली बिजनेस से माने एटा आगुरी भी कंटिन्यूस बिजनेस कर बापा सांगे भी मुझे आज इंटरव्यूट करी काका ना बाबा किए थे आउ जड़े मेल मेम्बर से माने कहवा कथा एमाने बहुत दिन धरी ये बेपारटा कर कफ सिरप आउट ऑफ द स्टेट रू आणुचंती आणला परे एमाने ताकू रिटेल जो माने यूज करूचंती तांको 220 250 दरकार पड़े 300 टंकार भी गोटे गोटे बोतल बिक्री करूचंती जार एमआरपी कि 100-185 पाखापाखि रोचे।